जिन लोगों की जेब नई सुपर बाइक्स खरीदने की इच्छा को अलाउ नहीं करती है वो लोग दिल छोटा ना करें। आज हम आपको सेकेंड हैंड सुपर बाइक्स की मार्केट करोल बाग में ले चलते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ध्रुव और आप देख रहे हैं द बाइकर 360। हेलो सुपर बाइक लवर, हर बार की तरह इस बार फिर गोल्डी भैया आप लोगों के साथ रूबरू होते हुए अपने नए शोरूम के ऊपर सुपर बाइक्स वर्ल्ड। हाँ जी, आपने सही सुना, न्यू शोरूम जो मार्केट आज तक जोशी रोड पे हम लोग लगाते आते थे संडे को, अब हमारा एवरीडे संडे हो चुका है। कभी भी आप करोल बाग में आइए, आपका सुपर बाइक्स वर्ल्ड खुल चुका है आर्य समाज रोड के ऊपर नियर हनुमान जी की मूर्ति के पास। तो कभी भी आप करोल बाग आइए, अपनी जो भी सुपर बाइक आप देखना चाहते हैं या पसंद करना चाहते हैं या अपनी डील को क्रैक करना चाहते हैं, तो एक बार करोल बाग आइए, हमारी सुपर बाइक्स को देखिए, पसंद कीजिए। अगर आपको कोई डील अच्छी लगती है तो हमारे साथ बैठ के डील कीजिए, उसको क्रैक कीजिए। बाकी मुझे आपको कुछ भी अपने बारे में बताने की जरूरत नहीं है कि गोल्डी भैया कौन है, क्योंकि सबको मालूम है गोल्डी भैया सिर्फ एक ही चीज में डील करते हैं, वो है लीगल बाइक्स। ग्रे मार्केट में हमारा कोई डील नहीं होता। अब हमने स्टार्ट किया है अनदर नंबर्स की गाड़ियां भी बेचनी। क्यों? क्योंकि लोग मुझे कहते हैं गोल्डी भैया हम हरियाणा से बिलोंग करते हैं, हम यूपी से बिलोंग करते हैं, तो आप क्यों नहीं हरियाणा और यूपी में डील करते? तो मैं अपने सभी सुपर बाइक लवर्स और अपने दोस्तों को ये बताना चाहता हूं कि अब गोल्डी भैया ने यूपी और हरियाणा भी स्टार्ट किया है, बड़ा लिटिल बिट में, सिर्फ इसलिए कि आप लोगों के प्यार की वजह से, वो भी सिर्फ लीगल बाइक में। ग्रे मार्केट बाइक्स हम नहीं वर्क करते और ना ही करेंगे। अपाची, केटीएम वगैरह हम कुछ नहीं बेचते, सिर्फ सुपर बाइक, हाई एंड बाइक्स, हाई एंड कार्स में हम लोग डील करते हैं। तकरीबन आप लोगों को सबको पता है, मुझे 25 ईयर्स प्लस हो चुके हैं इस बिजनेस के अंदर। जितना एक्सपीरियंस इस वक्त गोल्डी भैया के पास सुपर बाइक से रिलेटेड है, जसपाल जी के पास है, जो मेरी वर्कशॉप देखते हैं सारी मेरे साथ मिलके। तो जसपाल सिंह जी, शास्त्री नगर वर्कशॉप हमारी, शोरूम करोल बाग गोल्डी भैया के पास। एनी टाइम आप आएं, अपनी डील को पसंद कीजिए, बाइक को पसंद कीजिए, डील को क्रैक कीजिए। तो ध्रुव भैया, आप सबसे पहले तो कैसे हैं आप? बिल्कुल अच्छा हूँ गोल्डी सर। और आप मुझे बताएं आप मेरे से क्या पूछना चाहते हैं और कहाँ क्या कंफ्यूजन है? अच्छा देखिए, सबसे ज्यादा जो सुपर बाइक लवर्स आते हैं कौन सी बाइक की डिमांड करते हैं? सबसे ज्यादा हायाबुसा। किसी को नहीं चाहिए, सिर्फ एक सुजुकी हायाबुसा सबको चाहिए कि हमें गोल्डी भैया हायाबुसा चढ़ा दो, हमारी कोई सी भी बाइक आप ले लो, हमें हायाबुसा दे दो। सभी धूम देख के आते हैं, सभी जॉन बिल्कुल जॉन अब्राहम के फैन है। ओके, सो आप बताइए, हायाबुसा तो ओरिजिनली बहुत महंगी आती है, बिल्कुल भैया। जब हम सेकंड हैंड भी आते हैं तब भी इतने कैश डाउन पेमेंट अगर नहीं होती जी भैया, तो क्या ईएमआई के भी ऑप्शन? भैया सारी ऑप्शंस हैं। बेसिकली ईएमआई क्या है, आपकी प्रोफाइल पे डिपेंड करता है। अगर आपका सिविल अच्छा है, आपका कभी कोई चेक बाउंस नहीं हुआ, आपका 6 मंथ से बैलेंस अकाउंट में अच्छा चल रहा है, आप अर्निंग अच्छे है, अगर आप सर्विस क्लास हैं तो आपकी सर्विस स्लिप होगी बहुत अच्छी 6 महीने की, वो हमें चाहिए। अगर आप रिटर्न पे करते हैं तो आपका इनकम टैक्स पे ही सारी रिटर्न चाहिए। लोन का कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। अगर उसके बाद भी ऐसा लगता है कि यार लोन मेरा नहीं हो रहा, तो बड़ा सिंपल सा तरीका है, पर्सनल लोन अप्लाई कर लो। 4-5 लाख रुपए का पर्सनल लोन हर किसी को, नॉर्मल 25-30 हज़ार पे काम करने वाले को, सैलरीड पर्सन को भी मिल जाता है। तो 5-6 लाख रुपए आप लोन ले लो, 2-3 लाख रुपए पल्ले से डालो, 7.5, 8, 8.5 लाख रुपए की रेंज में मैं भूसा आपको देके भेजूंगा। खाली हाथ नहीं भेजूंगा अगर आप मेरे पास आएंगे तो। वेरी गुड, होपफुली शायद मेरे पास इतने पैसे आ जाए तो मैं भी भूसा। नहीं ध्रुव भैया, आप तो लेके जाओ, आप आए हो तो। टिप्स एंड ट्रिक्स बताइए कि अगर मैं पहली बार मार्केट में आया हूँ, बहुत सारे सुपर बाइक सेलर्स, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बट यू आर वन ऑफ द ट्रस्टेड पर्सन। जी। तो अगर मैं आया हूँ मार्केट में, मुझे बहुत सा खरीदनी है, कोई भी बाइक खरीदनी है, ठीक है, तो क्या क्या पेपर वर्क्स मुझे करना भैया? कुछ नहीं होता। खरीदने से पहले क्या क्या ध्यान रखना? हमारे यहाँ सबसे बड़ा डील ये है कि आप दिल्ली से बिलोंग करते हैं, दिल्ली नंबर के अलावा हमने डील ही नहीं करनी। क्यों? क्योंकि दिल्ली में आजकल कानून इतना टाइट हो चुका है कि हर नाइट में बैरिकेड्स लगे हुए पुलिस वालों के, वो रोकते ही पूछते हैं भैया इस गाड़ी की आरसी दिखाइए। हम आरसी निकालते हैं, आरसी हमारे नाम पे नहीं होती, या वो यूपी हरियाणा की आरसी है तो बोलेंगे इसका ऑनर पेश करो। ऑनर आप पेश कर नहीं सकते क्योंकि आपने ब्रोकर से गाड़ी ले रखी है, वो आप उसको फोन मारोगे, वो कहीं पर पी के पड़ा होगा, वो आपका फोन अटेंड नहीं करेगा। उस वक्त प्रॉब्लम किसको फेस करनी पड़ेगी? आपको। तो हम लोगों ने कुछ नहीं करना, दिल्ली नंबर बाइक लेनी है, अगर हम दिल्ली से बिलोंग करते हैं, यूपी से बिलोंग करते हैं, यूपी नंबर लेके जाएंगे, हरियाणा से करते हैं, हरियाणा नंबर लेके जाएंगे। 29-30 फॉर्म्स होते हैं, वो क्लियर अपने नाम पे भरवाएंगे। कस्टमर की विदाउट आईडी के हम गाड़ी नहीं परचेज करेंगे। आईडी में एक पहचान पत्र चाहिए और एक पैन कार्ड चाहिए। पैन कार्ड से उसके सिग्नेचर वेरीफाई होंगे कि ये सिग्नेचर ओरिजिनल है कि नहीं है, कहीं डीलर ने घुग्गी मार के तो आपको नहीं दे दिया। क्योंकि क्या है, इंडिया में हर प्रकार का आदमी है,
अगर उसमें से 90% अच्छे है तो 10% गलत भी हैं। तो हम उन 10% के पास अपना 8-10 लाख रुपया ना फंसा बैठे, तो इसलिए हम पहले उसकी पेपर फॉर्मेलिटी पूरी देखेंगे, रजिस्ट्रेशन बुक, कस्टमर की आईडी, 29-30 नंबर सेल लेटर, अगर सारा कुछ ठीक है, गाड़ी का सर्विस रिकॉर्ड है, सेकंड की है, एक्सेसरीज सारी साथ में वो दे रहा है, स्टॉक दे रहा है, तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है भैया गाड़ी डील करने में। बाकी ठीक है, मेरे पास अगर कोई आता है, नहीं भी आता, आपके चैनल को देख के कोई मुझसे एडवाइस मांगता है कि गोल्डी भैया आप हमारे को एडवाइस दो, हम फलानी जगह से गाड़ी ले रहे हैं, मुझे मत बताओ। मेरे को नहीं जानना कि आप बाइक कहां से ले रहे हो, मुझे नहीं जानना आप कितने की ले रहे हो, आप मेरे से एडवाइस लो, फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको एडवाइस दूंगा आपके चैनल के सारे सब्सक्राइबरों को। मेरा नंबर है 9810290909। अगेन एक बार सुन लें, 9810290909। कभी भी आप मुझे कॉल करें, मैं आपको एडवाइस दे दूंगा। मॉर्निंग 10 o'clock से लेके नाइट 10 o'clock तक आप मुझे कॉल कभी भी कर सकते हैं, आपका पूरा रिवर्ट मिलेगा। व्हाट्सएप पे मैसेज देंगे तो भी रिवर्ट मिलेगा। बस एक चीज का बहुत ध्यान रखें, अपने पैसे को किसी खराब डीलर के हाथ में दे के फंसे नहीं, क्योंकि हिंदुस्तान का ट्रेंड है दूसरे के पैसे को अपना बनाना और अपना बनाने के बाद बोलना मैं तो आपको जानता ही नहीं। तो अपने सुपर बाइक वर्ल्ड में गोल्डी भैया के पास ये चीज नहीं है। कभी भी आप आए, बाय बैक की ऑफर ऑल ओवर इंडिया के लिए है। 6 months में 1 लाख रुपये लेस करें, गाड़ी की कंडीशन सेम रखें, अपने पैसे रिटर्न ले। दैट्स ग्रेट। सो वारंटी एंड गारंटी आपके सब कुछ मेरी है। अगर आप बोले भैया मैंने ट्रांसफर नहीं करानी, तो मेरे अपने कस्टमर्स की बाइक है, कोई ऐसा नहीं है, क्योंकि सुपर बाइक्स वर्ल्ड एक कंपनी है। तो कंपनी में जब कोई काम करता है, एक नंबर में काम करता है, तो वहां हमें टेंशन नहीं है। अब यही आप किसी एक छोटे दुकानदार से या किसी पटरी मैकेनिक से या किसी पटरी वाले से बैठ के आप डील करते हैं, तो ब्रदर मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि वहां पर क्या होना है आपके साथ, क्योंकि पहले ही 4 ब्रोकर्स मिलके 10 लाख की बाइक खरीदते हैं 2.5 लाख रुपए डाल के, और जब पॉइंट आता है वापसी देने का, क्योंकि क्या है, देखो मैं आपको बताता हूँ, शौक सबको है, पैसा सबके पास है, प्रॉब्लम कहाँ खड़ी होती है कि जब गाड़ी वापसी देने का टाइम आता है हर कोई पीछे हट जाता है। क्यों? क्योंकि अगेन वो 4 ब्रोकर्स इकट्ठे ही नहीं हो पाते, तो पेमेंट कहाँ से आएगी? कंपनी से डील करें, 10 रुपए महंगी लें, मैं नहीं कहता सस्ती लें, 10 रुपए महंगी लें, ताकि कल को 10 रुपए आपको महंगी वापस पैसे मिले, आपका पैसा सिक्योर है। कि रात को 2 बजे भी गोल्डी भैया को फोन करना है, भैया 10 लाख की भूसा ली थी, 9 लाख रुपए दो, आपकी कमिट है। आए, कंडीशन देते समय वीडियो बनाऊंगा, लेते समय आपको दिखाऊंगा, अगर कंडीशन सेम होगी मैं 9 लाख रुपए 9 मिनटों में आपको दे दूंगा। मेरी तरफ से कहीं कोई कम्युनिकेशन नहीं है। थैंक यू गोल्डी भैया, आपने मेरी शंका और समाधान कर दिया है। आपका नहीं, आपके चैनल को लाइक करने वाले, सब्सक्राइब करने वाले और शेयर करने वालों के लिए मैं ये बात फिर एक बार जरूर बोलूंगा कि भैया बहुत जेन्युइन आदमी है, भैया के साथ गलत नहीं होना चाहिए और इनके चैनल पे कोई गलत कमेंट नहीं होना चाहिए, क्योंकि भैया गर्मी में धूप में घूम के बहुत मेहनत कर रहे हैं हमारे कैमरामैन साहब के साथ। तो प्लीज भैया ध्यान रखिएगा हमारे ध्रुव भैया का और इनके चैनल का। थैंक्स अ लॉट। किसी भी सेकंड हैंड बाइक को खरीदने से पहले कुछ बातों पर जरूर ध्यान दें। अगर आपको बाइक्स के पार्ट्स की नॉलेज है तो अच्छी बात है, अगर आपको नहीं मालूम है तो अपने किसी भरोसेमंद मैकेनिक को ले जाकर बाइक को चेक करा लें, संतुष्टि कर लें, कहीं कोई पार्ट नकली तो नहीं लगा है। दूसरा, बाइक के साथ रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट दिया जाता है और डीलर्स बाइक की वारंटी और गारंटी दोनों देते हैं, तो दोनों ही प्रक्रिया को अच्छी तरीके से समझ लें। बाइक को चलाकर देख लें, जब आप संतुष्ट हों तभी आप बाइक खरीदें।